डालो भाई, दवाई डालो जल्दी से। देखिए भाइयों, ये बुखार की दवा, और किसी के भी बर्ड बुखार आ गया हो या ठंड हो या खांसी हो तो ये पाउडर। ये कौन सा पाउडर है भाई? सिरप डालो, सिरप। ये है ऑल्ट्रोसिन टैबलेट। और ये क्या है, ये सिरप जो है, सिरप? ये है मैरी क्वीन। मैरी क्वीन। भाइयों अभी दिखाऊंगा आपको कि ये कैसा करना है। ये 2 डिब्बे ले लिए, डंडी उठाओ ये वाली। करीब 100 बट पे, 100 बट पे ये 2 डिब्बे ले लिए हमने। बच्चे को भूखा रखना है, पिलासा रखना है, और पिलासा रखने के बाद ये दवा तुरंत ले लेगा। देखिए भाइयों, इस तरह से इसे घोलकर आधा आधा कर लेना है, और आधा आधा तो आपको अपने बच्चों के हिसाब से करना है। जितना ये आधा हो चुका है लगभग, थोड़ा कम या बढ़ती जाना बर्ड्स के पेट में ही है। ये हो गया हमारे दोनों इसमें। अब हमें ये सिरप लेना। सिरप कितना लेना है? 15 ml हमें सिरप, यानी 100 बच्चों के लिए 30 ml सिरप लगाना है। ये है मैरी क्वीन। ये सिरप नहीं, एक लिक्विड होता है जो कि टेढ़ में, सूखे में और बहुत सारी बीमारियों में आता है। तो इसके लक्षण क्या हैं बच्चे के? अगर बच्चे हमारा इस समय सुस्त है, उदास है, उसे ठंड है और खांसी भी है साथ ही साथ में, अगर इस तरह की और बुखार भी है और खराशे भी हैं। खराशें हो गई हैं, उसकी नाक बंद हो गई है। जो नाक बंद हो गई थी उसके लिए वो टैबलेट घोली थी, और बाकी हर एक के लिए ये मैरी क्वीन है, एंटीबायोटिक है। इसका साल्ट भी आपको दिख रहा होगा भाइयों, बहुत ही धांसू दवा है। आप एक बार इस्तेमाल करें, हमेशा के लिए याद रखेंगे। और ये हम रेडी हो गया, बस इतना ही करना है हमारे लिए। और इसे हम पैक कर रहे हैं, देखिए। और हम इसके बाद अपने बर्ड्स के लिए रख देंगे। सुबह तक इंशाल्लाह हमारे बर्ड बिल्कुल फिट हो जाएंगे। और ये हमारे बर्ड्स हैं, आप बर्ड्स भी देख सकते हैं। बड़ा बर्ड है।